हेलो गाइस, आज के वीडियो में एम्पलीफायर रिपेयरिंग करके दिखलाएंगे। ये देखिए गाइस, एम्पलीफायर आया है, इसमें साउंड आवाज़ कम है। ठीक है गाइस, और एक दिक्कत है, लाइट आने के बाद थोड़ा देर के बाद लाइट भाग जाता है डिस्प्ले से। ठीक है गाइस, रहता है थोड़ा देर के बाद चला जाता है। चलिए आज की वीडियो में यही बना कर दिखलाएंगे। ठीक है गाइस, चलिए कैमरा को रख लेते हैं स्टैंड पे। एक बार लाइन दे करके चेक करके दिखलाते हैं। ठीक है गाइस, लाइन दे देते हैं। ये देखिए गाइस, ये देखिए फेयर हो गया। ठीक है गाइस, चलिए इसमें आवाज़ दे करके चेक करते हैं। ये देखिए गाइस, फुल आवाज़ करने के बाद थोड़ा सा आवाज़ आता है। ये देखिए थोड़ा सा आवाज़ देता है, ज़्यादा आवाज़ नहीं है। ठीक है गाइस, चलिए बंद कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या फॉल्ट है। एम्पलीफायर का स्क्रू खोल लेते हैं। ठीक है गाइस, चलिए खोल लेते हैं, इसके बाद दिखाते हैं। स्क्रू खोल लिए हैं गाइस, ओपन करते हैं। ये देखिए गाइस, ये देख सकते हैं, दिखाते हैं नज़दीक से। ये देखिए गाइस, ये देखिए ट्रांसफार्मर का सही से ये लगाना होगा उसकी। इधर से देखिए वॉल्यूम का तार टूटा हुआ है गाइस, ये देख सकते हैं। जोड़ लेते हैं। ठीक है गाइस, ये देखिए गाइस, सर्किट डुप्ली को अच्छा से लगाना है ताकि यहाँ पे वोल्टेज छोड़ छाड़ ना करे। ठीक है गाइस, यहाँ पे जोड़ लेते हैं वायर, इसके बाद चला के दिखलाएंगे। एम्पलीफायर घुमा लेते हैं, इसके बाद वॉल्यूम में तार जोड़ के दिखलाते हैं। ठीक है गाइस, ये देखिए गाइस, इसका वायर टूटा हुआ है। चलिए जोड़ लेते हैं। पेस्ट लगा लेना है, वायर में पेस्ट लगा करके सोल्डिंग लगा लेंगे। ठीक है गाइस, लगा लिए हैं। यहाँ पे ब्लैक वाला ब्लैक में जोड़ना है, रेड वाला बीच में जोड़ेंगे। ये देखिए गाइस, जोड़ लिए हैं। ये देखिए गाइस, चलिए दिखाते हैं नज़दीक से। पीला वाला इस साइड में जोड़ लिए हैं, रेड वाला बीच में, ब्लैक वाला इस साइड जोड़ लिए हैं। ठीक है गाइस, चलिए चेक कर लेते हैं। ट्रांसफार्मर को वायर सही करना है, तभी वोल्टेज सही से जाएगा। ठीक है गाइस, यहाँ पर खोल करके अच्छा से सरिया लेना है, घास करके लगाना है। ठीक है, फ्रेश करके। ये देखिए गाइस, वायर खोल लिए हैं, इसमें थोड़ा सा खरोच खरोच के सफाई कर लेना है। ऊपर से कवर को हटा लेंगे। घस देना है थोड़ा थोड़ा। बीच वाला को बीच में लपेट देंगे। ठीक है गाइस, बीच वाला को बीच में लगा लेते हैं। ठीक है गाइस, इसके बाद यहाँ वायर जोड़ देंगे जो बीच में जोड़ना है। ठीक है गाइस,
ये देखिए बीच वाला को जोड़ लिए हैं। ठीक है, दोनों खोल के बारी बारी से सभी को अच्छा से जोड़ लेंगे। ठीक है गाइस, चलिए जोड़ लेते हैं। जोड़ लिए, चेक करके दिखलाते हैं। ठीक है गाइस, स्पीकर लगा लेंगे, स्पीकर को जोड़ लेते हैं। ठीक है गाइस, दिखलाते हैं गाइस, स्पीकर जोड़ लिए हैं। ठीक है गाइस, चलिए लाइट दे देते हैं, लाइन में लगा देते हैं। ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, हल्का हल्का आवाज़ देता है, आवाज़ नहीं है। चलिए देख लेते हैं कहाँ से फॉल्ट हो गया गाइस। हल्का सा आवाज़ है, सही नहीं हुआ है गाइस। ये देखिए गाइस, उल्टा पुल्टा तार से जोड़ दिया है, कहूँ से भी दिखवा के लाया था, अपने से जोड़ जाड़ किया है गाइस। ये देख सकते हैं। तो यहाँ तो सही कर दिए हैं, यहाँ पे भी तार टूटा हुआ है गाइस, यहाँ पे तार सोल्डिंग कर दिए हुए हैं। ठीक है गाइस, इसको सही कर लेंगे। ये तार टूटा हुआ है गाइस, यहाँ से उल्टा पुल्टा जोड़ा हुआ है, तार यहाँ लगा लेंगे। ठीक है गाइस, चलिए सोल्डिंग कर लेते हैं, इसके बाद दिखाते हैं चेक करके। ठीक है गाइस, सोल्डिंग कर लेते हैं गाइस। सोल्डिंग कर लिए हैं गाइस। ठीक है गाइस, चलिए एक बार चेक करके दिखलाते हैं, टेस्ट करके लाइन दे देंगे। चलिए चेक करके दिखलाते हैं, चलिए लाइन दे देते हैं गाइस, चेक करके दिखलाते हैं। हमारा तार सोल्डिंग हो गया गाइस, ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, पेयर हो गया है। चलिए गाना को प्ले करते हैं। ये देखिए गाइस, हमारा मशीन सही हो गया, आवाज़ आ गया, फुल आवाज़। ठीक है गाइस, ठीक है गाइस, हमारा मशीन सही हो गया, ट्रांजिस्टर आईसी लगा हुआ है। ठीक है गाइस, ये देख सकते हैं, ट्रांजिस्टर वाला मशीन है। ठीक है गाइस, ये देखिए गाइस, ये देख सकते हैं। ठीक है गाइस, मशीन का बॉडी कस लेते हैं। ठीक है गाइस, इसको अच्छे करके दिखलाते हैं। एम्पलीफायर मशीन को कस लिए हैं। ठीक है गाइस, चलिए चेक करके एक बार दिखा देते हैं। Bluetooth mode. Clear. गाना प्ले करते हैं।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल पे नहीं तो बेल आइकन जरूर दबाएं, आने वाले वीडियो आप तक तुरंत पहुँचे। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।